सब कहाँ है? वो गई। मैं कहाँ हूँ? उन्होंने कहा था वो ओपेरा देखने जाएंगे। तो अब हम क्या करें? क्या तुम कुछ खाना चाहोगे? बिल्कुल, बहुत भूख लगी है। ये तुम्हारे हाथ पर क्या बना हुआ है? मेरा एक दोस्त है जो बॉडी पेंटिंग सीख रहा है। मैं कुछ समय पहले उससे मिलने के लिए गया था तो उसने ये बना दिया। ओह, ये तो खूबसूरत है। तो अगली बार तुम भी चलना। ये कब तक गायब हो जाएगा? लगभग 3-4 दिन में। ये हमेशा मुझे ऐसे क्यों देखने लग जाता है? मैं देखती हूँ फ्रिज में क्या रखा है। चेंज करके आता हूँ। हाँ ठीक है। तुम्हें क्या लगता है मुझे क्या पहनना चाहिए अच्छा दिखने के लिए? स्पोर्ट्स वेयर और हुडी। लड़कियां कहती हैं तुम लंबे और पतले हो, तुम पर वो कपड़े अच्छे लगेंगे। उनमें तुम जवान दिखोगे। ब्रो, बाकी सब कहाँ हैं? हम दो ही हैं क्या? मुझे नहीं पता उन्हें क्या हुआ। हाँ? आज बहुत बर्फ गिरी है, हम वापस नहीं जा सकते। हमें आने में देर होगी। तुम यन गो का ध्यान रखना, उसे वहां कुछ नहीं पता है। समझ गया। सब कुछ तैयार है। हाँ, लगता है हम जब भी मिलते हैं तो खाने पर ही मिलते हैं। अच्छा है। इसमें ऐसा क्या अच्छा है? वैसे भी हम दिन में 3 बार खाते हैं। इस सेमेस्टर में मुझे बहुत काम था, ठीक से खाना भी नहीं खा पाया। ओ, ड्रिंक लोगी तुम? इसमें क्या डालना चाहिए? पहले ड्रिंक करें। ड्रिंक लेते हैं। मैं वाइन लेके आता हूँ, तुम खाना लगा लो, जो तुम्हें अच्छा लगे डाल लो। अब Cheers. cheers.
क्या तुम कभी अपना घर मिस करते हो? बहुत। सबसे ज्यादा तुम्हें किसकी याद आती है? शायद दादाजी की। दादाजी की? हम्म। और क्या तुम किसी को पसंद करते हो? मैंने देखा था वो के क्या पोस्ट किया था उस दिन। हाँ, उसने तभी डिलीट भी कर दिया था। सच में? घबराने की बात नहीं है, तुम बहुत अच्छे हो। अगर तुम्हें कोई पसंद है तो उसे भी तुम पसंद होगे। क्या मैं तुम्हें घबराता हुआ दिख रहा हूँ? गुड लक ड्रिंक, एक गुड लक ड्रिंक। थैंक यू।